हेलो। पहले हमसे सेरेमनी ना तो उसको दिखा लेते हैं। चलो पहले मैं सोचे कि हमको दिखाया नहीं, पता चला कल रात को मेरी कोई चिपट जाए, आँख चिपट जाएगा था। बड़ा बदतमीज आदमी है मेरा भाई, नहीं मेरी वाइफ बिल्ली। कभी पर तो ये आती नहीं, इसलिए पीछे मुड़ के देखना पड़ता है। चलो इसको मारने की आगे की जरूरत नहीं। छोड़, अगर मेरा खाना खाए तो पीछे में घर आके मारूंगा रे, बचने का नहीं रहे। मेरा खाना ना खाने का रे सांबा। ऐसे तुम्हारी भी लेवल अप करनी है तो खा लो खा लो खा लो, खूब भालो खूब भालो। अब मैं तुमको काट लूँ, काटने के लिए टाइम भी होना चाहिए वैसे। ऐसे कितने ऐसी भगा भगा के मारूंगा, घर आके मारूंगा। कोमड़ा है या कोमड़ी, मेरा को नहीं समझ में आता रे बाबा। तुमको मैं खचक खचक करके ले जाता। वैसे स्टार्टिंग देखने में, इंट्रो ही देखने में आधे से ज़्यादा तो टाइम निकल गया होगा। इंट्रो ही अभी लिखा नहीं खाएगी हम मारना नहीं खचिया। कभी बार मेरे साथ में चलती ना, खाने लग जाती धीमे धीमे आराम से खाती है। टारगेट इज का वाइज फॉर स्किल। हमको सिखा रिया है। अच्छा हमको सिखा रिया है, खुद सीख पहले जाके हमसे सिखाते। हम 2 साल से खेलती हूँ ये गेम, तभी घर भी नहीं खोला, पैसे भी नहीं है। बस 10 लेवल पहुंच जाएंगे हम लोग अपनी वीडियो में अपनी। फिर फिर क्या, एक बच्चा, उसको बड़ा करना है किटन से, और ये पैसे हमने वेस्ट कर दिए। पहली बात, ये वीडियो बनाने के बाद बहुत चल रहा है। दूसरी बात, हमने पैसे बहुत वेस्ट, घर ही नहीं खोला। बहुत सही। हम सोच रहे थे एक बॉस को मारने चले, ये भालू को मारने चलते हैं। ये कोई, हाँ ये जिधर मार्क्स लगाता हूँ। 6 मिनट तक का रास्ता हो सकता है, 2-3 मिनट का। तो ये प्लीज देखते हैं हमारे पास है कि नहीं। डालनी हमें तो और तगड़ा कर खुद को बना पाएंगे। अगले में पीट डालेंगे, बकरी तोड़ डालेंगे अपनी। भागना जल्दी। ऐसा लग रहा है पैर काट के लाए हम इसका, तभी नहीं भाग पाई। अब ये पैर काटा है, सर भी काट देंगे, चुपचाप भागो। जो हम लोग का रूल तोड़ेगा उसका गला टूटेगा। यार कितना टाइम लगेगा और पहुंचने में। इसकी तरह से 10 सेकंड के अंदर पहुंचना है। एक, और धीमी कर लिया हमने तो। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। अब आओ बेटा, भागो भाई थोड़ा।
थैंक यू थैंक यू। चलो कुछ तो मानी मेरी बात। इतनी दूर से नहीं पड़ेगा। मारो इससे पहले तो मैंने मार दे। मारो जाके ना अच्छी खासी डैमेज करने के लिए डैमेज 21 एचपी है 21। हो मर गया तो वीडियो यहीं पे खत्म। अगली वीडियो में अगली पार्टी में आएगा फिर उसका कुछ। मर गए तो वीडियो खत्म। पावर बढ़ा लेते हैं। बल्कि सभी बढ़ा देते हैं, बस इसकी पावर बढ़ा दें क्योंकि इसकी बहुत कम। हम लोग की तो फिर भी 2 है, इनकी 10 कर देते हैं। इसकी जितनी हो पा रही है 9। बाकी थोड़ी स्पीड और हेल्थ मैं दे रहा। अब जाके आओ मारते छोड़ नहीं कोई जरूरत नहीं हो रहा। मर गए लॉल। कितनी बड़ी तरह मारा। तो चलिए मार दिए, काट दिया। भालू बोला गंदा आदमी निकला है ये तो। हम लोग का अभी भी 10 लेवल ऑन होगा और अगले एपिसोड में 2000 के घर को खरीदेंगे जो बहुत सस्ता है इस गेम में। एंड पीस आउट।